Fleming's right hand rule. This is the rule to determine the direction of the induced current. The direction of induced current is obtained by or with the help of Fleming's right hand rule. So before explaining the Fleming's right hand rule, let us recall the Fleming's left hand rule. So Fleming's left hand rule was, if we stress all the thumb, forefinger and the central finger, all the three mutually perpendicular to each other, and if this forefinger indicates the direction of the magnetic field, this central finger indicates the direction of the current in the conductor, then this thumb will indicate or indicates the direction of the force or the motion of the conductor. Means whenever current was passed through a conductor placed in uniform magnetic field, then there was a force exerted on the conductor and the conductor is to move. So that means the motion of the conductor or the force acting on the conductor was given by the thumb. So here it is the magnetic field, this is the direction of this, and this is outward, so this is the current. So if this is the direction of the magnetic field, this is the direction of the current, then this will be the direction of the motion or the force. So here, तो मैं कई बार ये कहता हूँ कि अगर आप स्कूल जाते समय हैं, जब आप जा रहे हैं सड़क पे और मार्केट में होते हुए, तो आपके लेफ्ट हैंड साइड में स्वीट्स की दुकान है और वहाँ पर गरम गरम समोसे और वो बनाए जा रहे हैं सुबह, और आपके पास अभी टाइम नहीं है क्योंकि स्कूल पहुँचना देर भी हो गई, तो आप सोचते हैं कि आते समय जो है हम समोसे खा लें, तो आप वापसी में आकर वो किस साइड देखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में मिलेगा या राइट हैंड साइड में मिलेगा? Yes, definitely it will be on the right hand side. So similar thing is here. यहाँ पर क्या था? There was a conductor, there was a magnetic field, and a current was passed through it. So the force was obtained. So this is the magnetic field, this is the direction of the current. So this was the force was obtained. The motion was obtained. If this conductor moved this way, so this time, what is there? The magnetic field is there and the conductor is moving, the motion is there, so the current has to be obtained. So this will not work. So this time we have to apply the right hand rule, the Fleming's right hand rule. So this is the direction of the magnetic field, this is the direction of the motion, so here will be the direction of current. So that means in Fleming's right hand rule states that if we stress the thumb, forefinger and the central finger of our right hand in such a way that all the three are mutually perpendicular, if this forefinger indicates the direction of the magnetic field, the thumb indicates the direction of the motion of the conductor, then the central finger will indicate the direction of current. So ye motion hai, ye magnetic field hai, ये जो आउटवर्ड दिखा रहा है ये इस तरह दिखाया है, तो आई. सो हियर दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द मोशन ऑफ द कंडक्टर, द कंडक्टर इज मूविंग दिस वे, सो करंट विल बी इंड्यूस इन दिस डायरेक्शन. सो इफ सपोज दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड एंड दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द कंडक्टर, सो दिस टाइम दिस इज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, this is the direction of motion, so the current will be moving in this direction. Or you can say, if this is the direction of the motion and this is the direction of the motion, so where will be the direction of the current? So this time we have to take like this. तो इसमें बड़ा अजीब सा आता है, मुश्किल हो जाती है. तो आपको मैं, चूंकि आपके पास कॉपी होनी है, तो कॉपी को आप बड़े आराम से जो है आप सिंपल तरीके से कर सकते हैं. दिस इज योर नोटबुक. सो हियर इज द कंडक्टर, दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड एंड दिस इज द मोशन.
So how you can do it? You can just have this your right hand. So the magnetic field is outward. You see, dots are outward. And where is the motion? So motion is this side. So where is the current? The current is downward. और वैसे भी आप देखिएगा ऐसा लगा रहे हैं तो तब भी करंट डाउन ही आ रहा है. सो करंट इज डाउनवर्ड दिस वे. आप एक बार फिर से देखें, यहां बड़ा मुश्किल हो जाता है. तो कॉपी आप उठाएं, कॉपी जहां भी आपके पास है इधर है, कॉपी को उठा लीजिए और अपने पास ले लीजिए. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू फिक्स योर मैग्नेटिक फील्ड. सो मैग्नेटिक फील्ड इज दिस. सो दिस इज आउटवर्ड, तो ये जैसा लग इससे बाहर आ रहा है. और मोशन कहाँ है? इस तरफ है. मोशन इधर हो गया, तो वेयर इज द करंट? अब देखिए इस टच आपने किया था ना, ये तो मैग्नेटिक फील्ड द मोशन. सो वेयर इज द करंट? द करंट इज डाउनवर्ड. फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में ये हो गया सीधा, मींस दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड, दिस इज द डायरेक्शन द करंट आउटवर्ड. सो दिस इज द डायरेक्शन द फोर्स और द मोशन ऑफ द कंडक्टर. तो ये कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में रखा है, इसका करंट जैसे हमने दिया तो मोशन किधर होगा या फोर्स किधर होगा? तो हमने फिर इसको फिक्स किया, करंट की डायरेक्शन नीचे आएगी. तो दिस इज द डायरेक्शन द फोर्स, द कंडक्टर विल स्टार्ट मूविंग दिस डायरेक्शन. अब इसका उल्टा बताया था आपको कि राइट हैंड साइड में है पड़ेगी दुकान, तो इसे वो जब हम वापस यहां पर करंट और मैग्नेटिक फील्ड है तो फोर्स आ रहा है या मोशन आ रहा है. यहां पर मैग्नेटिक फील्ड है, मोशन ऑफ द कंडक्टर है, हमें डायरेक्शन तक इंड्यूस करंट ढूंढनी है. सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द, यहां पर क्या है, दिस इज मैग्नेटिक फील्ड, दिस इज मोशन ऑफ द कंडक्टर, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द करंट. तो यहां पर अगर हम इसको फिक्स करें, ये अब इसमें मोशन को देखिए ऐसे करना पड़ेगा, तो वेयर इज द डायरेक्शन ऑफ द करंट, सो दैट विल बी डाउनवर्ड. अब जब मैं इसको ऐसे कर देता हूं आउटवर्ड, अब आउटवर्ड ऐसे हो रहा है, अब मोशन ऐसे करना बड़ा मुश्किल हो रहा है, टेढ़ा हो रहा है. तो इसलिए क्या है, आपके पास कॉपी है तो कॉपी यूज करें आप. तो कॉपी यूज करने से आपको बहुत आसानी से ये हो जाएगा. तो जैसे आप देखिए यही वाला है, ठीक है. अब कॉपी मैंने क्या किया, ये रहा ना मेरी पोजीशन, ये आराम से है. तो मैंने क्या किया, मोड ये है, फील्ड को पहले फिक्स कर दिया. तो फील्ड इज इन दिस डायरेक्शन, मोशन भी इधर आ रहा है. तो आप देखिए ध्यान से, तो वेयर इज द डायरेक्शन ऑफ द करंट, द डायरेक्शन ऑफ द करंट इज डाउनवर्ड. अब इसी को अगर मैं यहां पर ये डॉट्स लगा देता हूं और करंट ये मोशन की तारीख इधर हो जाती है, अब मेरा हाथ मुश्किल हो जाएगा अगर घुमाना मुश्किल हो रहा है ना. तो इसे कुछ नहीं करना, आप कंडक्टर को यानी कॉपी को घुमा दीजिए. कॉपी को घुमा देंगे तो क्या हुआ, फिर वही स्थिति आ गई कि दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड एंड दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द मोशन. मोशन कहाँ, इधर है. तो करंट कहाँ है, ये देखिए करंट कहाँ है, इधर इधर है. ये मोशन हो गया, ये मैग्नेटिक फील्ड बाहर हो गया, तो करंट डायरेक्शन डाउन हो गया. अब कहेंगे सर पहले भी डाउन था, अभी डाउन, मैंने कॉपी तो पढ़ती है भाई, ये देखिए ना इसको, इन दोनों में उल्टा आ रहा है. ये अपनी कन्वीनियंस के लिए मैंने पलट दिया, तो जिस समय इधर मोशन है तो वो पलट के उस तरफ होगा, इसको इधर पलट दिया, मेरे हाथ की पोजीशन वही है बट करंट की डायरेक्शन बड़े आराम से मिल गई. इसी तरह से जो है ये वाला है क्रॉस वाला, तो क्रॉस वाले में आपको क्या करना पड़ेगा, इधर करना पड़ेगा, ऐसे मोशन उधर आ गया. तो अगर आपको इधर से नहीं आता समझने हैं तो आप ये देखें मोशन कहाँ है, ये हो गया इधर, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है, मोशन इस तरफ है, तो करंट कहाँ हो गई, डाउन हो गया. ये देखिए डाउन हो गया, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, मोशन इस तरफ, तो करंट नीचे. अब यहां पर आप कह रहे हैं सर मोशन कर रहे हैं तो हाथ को इधर करना पड़ेगा ऐसे, तो ऐसे करने में अगर आपको दिक्कत है तो कॉपी पलट दीजिए और सेम पोजीशन आप फिक्स कर लीजिए. देखिए मैग्नेटिक फील्ड अंदर, मोशन इस तरफ, तो करंट डाउन. तो
तो ये बहुत सिंपल है। तो यानी आपने क्या करना है, कॉपी घुमाओ और खुद जान जाओ, जहां मर्जी आप निकाल सकते हो, जहां मर्जी आप निकाल सकते। देखिए ये अगर आपको डॉट वाला चाहिए, मोशन इस तरफ है तो आप उल्टा हो रहा है ना मुझे, तो ये इधर करना पड़ेगा ऐसा करके, बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो कुछ नहीं करो, कॉपी को घुमा दो ऐसे, ये आ गया मैग्नेटिक फील्ड बाहर, मोशन इस तरफ, करंट नीचे आ गया। इसको देखना है, मोशन इधर लाना पड़ेगा ऐसा करके, जरूरत ही नहीं है। इसको आप ऐसा कर दीजिए, कॉपी घुमा दीजिए, मोशन इधर है, मैग्नेटिक फील्ड बाहर है, तो करंट ये नीचे आ गई। तो ये बहुत सिंपल है। तो कॉपी घुमाओ और खुद जान जाओ।